अक्सर आप देखते होंगे कि जैसे ही ठंड का मौसम शुरू होता है तो ज़्यादातर लोग जुकाम, कोल्ड, कफ की शिकायत से परेशान हो जाते हैं। ऐसे में हम आपको बता रहे हैं घर पर ही काढ़ा बनाने की विधि। तो आइए अब ऐसे में जानते हैं कि कैसे आप घर पर ही आसान तरीके से काढ़ा बना सकते हैं और हमेशा के लिए जुकाम से निजात पा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ठंड के मौसम में सावधानियां बरतने के बावजूद बहुत सारे लोग सर्दी और खांसी के शिकार हो जाते हैं। अगर वक्त रहते या खांसी ठीक ना हो तो ये इस कदर बढ़ जाती है कि हमारा शरीर जकड़ा हुआ महसूस करता है। इसके अलावा सांस लेने में भी दिक्कतें होने लगती हैं। ऐसे में हम दवाइयों का सहारा लेते हैं। इन दवाइयों से हमें उस समय तो आराम मिल जाता है, लेकिन इनके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं। आइए जानते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट के इसका रामबाण इलाज, जिसे घर पर ही आप अपना सकते हैं। खांसी का घर पर इलाज करने के लिए आपको बस ये काढ़ा बनाना होगा, जिसे बनाने का तरीका हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि इसके लिए साफ पानी, लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, काली तुलसी की पत्ती, अदरक, गुड़, चाय पत्ती की जरूरत होगी। इसी के साथ ही आपको बताते चलें कि काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले पानी को गर्म करने के लिए रख दें। जब पानी उबलने लगे तब उसमें काली मिर्च, पिसी हुई लौंग, इलायची, अदरक और स्वाद के अनुसार गुड़ डाल दें। कुछ देर बाद इसमें तुलसी की पत्तियां इसमें डाल दें। अब इसमें चाय पत्ती डालें। इसे इतना उबालें जब तक पानी सूख कर आधा ना रह जाए। जब पानी आधा रह जाए तो गैस बंद कर दीजिए, पानी को छान ले। आपका काढ़ा बनकर तैयार है। कुछ दिनों तक रोजाना इसका सेवन करें, आपकी सर्दी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। क्योरेन हेल्डेक्स से रिजवान खान की रिपोर्ट।